जस्ट प्रॉब्लम है जो कुछ नहीं आ रहा, यहाँ लाइन नहीं आ रहा, कुछ भी लाइन नहीं आ रहा अंदर का, ना ब्लोअर एसी ना ईपीएस, कुछ अंदर में लाइन ही नहीं आ रहा। एकदम पूरा साफ है, सेल पोल कुछ भी नहीं बोल रहा। और इसमें प्रॉब्लम हुआ था कि चलते चलते रनिंग में ईसीएम का सॉकेट जल गया, आईसीएम जल गया बस, और वो भी पुराना दिखा रहे हो। ये रहा पुराना ईसीएम जल गया। और ये वायरिंग इसमें पूरा दूसरा वायरिंग लगाया सेकंड हैंड लाके, और दूसरा ईसीएम भी कोटिंग करके लगाया, फिर भी जो है गाड़ी में आपको नहीं आ रहा। कहाँ आया? अच्छा ठीक है, तो इसको खोल के वहाँ देख रहे अंदर क्यों नहीं लाइन आ रहा है। यहाँ फ्यूज बॉक्स को खोल के चेक करके रेडी करके फिर बता रहे, क्योंकि यहीं फ्यूज बॉक्स से लाइन जा रहा है उधर। ईसीएम दूसरा लगा हुआ है, बाकी पूरा वायरिंग दूसरा लगा दिया है। लाइन ओके करके गाड़ी स्टार्ट कर दिया है, मीटर में लाइट आ गया, सारा कुछ आ गया है। हुआ था क्या कि ग्राउंड का जो तार है वही मिस कर रहा था, जो बॉडी में ग्राउंड जो लगा हुआ है वही मिस कर रहा था, तो उसको सही से करके लगा के रेडी किया, गाड़ी सारा कुछ लाइन आने लगा और ये भी हो गया। अब इसको इंजन लाइट खाली ऑन है, वो इंजन लाइट को देख ले क्या प्रॉब्लम बता रहा है। टाटा इंडिया व्हीकल सिलेक्शन, पैसेंजर व्हीकल, टाटा जेस्ट डीजल, सिस्टम सिलेक्शन, इंजन कंट्रोल मोड, डेट फॉर कोड, हीट प्लग, व्हीकल स्पीड सेंसर EGR, कूलेंट टेम्परेचर सेंसर, एयर मास फ्लो सेंसर। हाँ ये सब खुला हुआ था, वायरिंग तो चेंज हुआ है, तो कोड तो आएगा, पहले एक बार क्लियर करके देखते हैं। फिर से एयर फिल्टर का सेंसर का प्रॉब्लम बता रहा है। अच्छा ठीक है, अभी गाड़ी तो लाइट बंद है, गाड़ी का ओके हो गया, उसको भी देख लेंगे। थैंक्स फॉर वाचिंग। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।